बस एक बार फोन उठा लिए। हेलो। हेलो, मेरी बात रज्जाक जी से हो रही है? हाँ रज्जाक बोल रहा हूँ। अच्छा। पर हर दूसरे दिन तू मुझे फोन कर रहा है, क्या बात अब्बा घूम गए तेरे? फालतू बोलने की जरूरत नहीं है, मैं लोन डिपार्टमेंट की तरफ से जैब बात कर रहा हूँ। लोन डिपार्टमेंट तो इतने चौड़े में कहता आज अच्छा मरण के बाद तोपों से सलामी दी जाएगी। रज्जाक जी, आखिरी बार पूछ रहा हूँ, तुम हमारी कंपनी का लोन का पैसा वापस दोगे कि नहीं दोगे? देख ईगो पे लेन की बात नहीं है, अगर तू एक बार और भी पूछेगा तब भी मैं ना ही कहूंगा। अरे हमारी कंपनी तुम्हारा क्या बिगाड़ी है? नियत आए? नियत बिगाड़ दी भाई साहब। अरे हमारी कंपनी ने तो तुम्हें 6 लाख रुपया दिया है यार। तो वो ही खा के तो मेरा भैया नियत बिगड़ गई। अब मेरे पास बस रज्जाक जी आखिरी ऑप्शन बचा है बस। ना ना भैया फांसी मत खाइए यार। मैं फांसी क्यों खाऊंगा भड़वे, मैं तेरे खिलाफ पुलिस एक्शन लूंगा। अच्छा कितनी देर लगेगी? अच्छा ये बताओ। क्या मतलब कितना टाइम लग रहा है?